मेरा दोस्त ट्रेन में कुछ ऐसी हरकतें करेगा मैंने सोचा नहीं था। तो हम नैनीताल घूम के पहुंचते हैं काठगोदाम रेलवे स्टेशन। वहां से हम लखनऊ के लिए ट्रेन पकड़ते हैं। ट्रेन में बैठते ही पहले तो हमने चिप्स और कोल्ड ड्रिंक खरीदा। खाने पीने के बाद मैं और नीरज बातें कर ही रहे थे, तभी विशाल कुछ ऐसी हरकतें करने लगा। तू समझा? हाँ। नहीं तू समझा नहीं। फिर हम पहुंच जाते हैं लखनऊ के 4 बाग रेलवे स्टेशन। वहां से आजमगढ़ के लिए ट्रेन अभी लेट थी, तो हमने बाहर जाके पहले एक रेस्टोरेंट पे खाना खाया। फिर हमारी ट्रेन का टाइम हो गया था, तो हम पहुंचते हैं प्लेटफॉर्म पे। ट्रेन में बैठने के बाद मुझसे शादी करेगी या नहीं करेगी, मैं तेरे से लास्ट बार पूछ रहा हूँ। क्या कहा तूने? मैं बेरोजगार हूँ, नल्ला हूँ, छपरी हूँ। फिर सुबह होते ही पहुंच जाते हैं आजमगढ़ रेलवे स्टेशन। हमें लेने आता है अनूप। फिर बाइक पे बैठ के मैं आ जाता हूँ घर। तो आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।